जय श्री राम। राधे राधे। जय श्री कृष्णा। जय मेरे पूजनीय गुरु जी के चरणों में मेरा दंडवत प्रणाम। आज मंगलवार है, बालाजी का दिन है, बहुत ही अच्छा दिन है और भैरव जी का भी है। आज मैं अपने गुरु महाराज से, श्री बालाजी महाराज से आपके लिए प्रार्थना करूंगा कि आज का दिन आपका बढ़िया बीते, खुशी से बीते, आपके घर में सुख शांति रहे, आपके घर में लक्ष्मी हमेशा बनी रहे और आपके सब बिगड़े काम बने, आपकी सब मनोइच्छाएं पूर्ण हो और आप सबका स्वास्थ्य अच्छा रहे और आपके घर में खुशहाली हमेशा बनी रहे, लक्ष्मी हमेशा बनी रहे और आपके बच्चे लिख पढ़ करके अच्छी अच्छी नौकरियों पर जाए। ऐसा मेरा श्री बालाजी महाराज गुरु महाराज से आपके लिए आशीर्वाद है। आज मैं आपको बताऊंगा, जो लोग खांसी से परेशान हो जाते हैं, गले में घर घर की आवाज़ आती है, छाती में मलगम जम जाता, अकड़न सी महसूस होती है, सूखी खांसी हो जाती है, गले में खराश सी मचती है, इस सब को दूर करने के लिए आप मेरा वीडियो ध्यान से सुने और पूरा सुने और काफ़ी पेंसिल लेकर बैठ जाएं, लिख लें। बिगर पैसे की दवा बता रहे हैं। आप कहोगे साहब मज़ा आ गया, आनंद आ गया आपके इस नुक्ते में और आपने हमारे पैसे बचा दिए। आपको कोई भी सिरप पीने की जरूरत नहीं पड़ेगी, आपके घर में मिल जाएगी। सबसे पहले तो आपको जो है चौथा हिस्सा आपको जो लेना है वो काला नमक का लेना है। चौथा ही हिस्सा काला नमक, चौथा ही हिस्सा काली मिर्च और चौथा हिस्सा अजवान और चौथा ही हिस्सा आपको अदरक कूट करके इन सब का पाउडर बना लेना है। इन सब का पाउडर बनाना है। फिर आपको गुड़ लेना है। आपको गुड़ लेना है। जितनी ये चीज़ है इनसे दुगना तिगना गुड़ लेना है और आपको वो गुड़ कढ़ाई में चढ़ा देना है। ज़्यादा तेज आंच पे नहीं और गुड़ फूकना नहीं चाहिए, चलाते रहना। जब गुड़ समझो हाँ गर्म हो गया है तो इसमें उस पाउडर को डाल दो। जो चारों पाउडर मैंने बताए आपको, मैंने चौथा हिस्सा आपको बताया काला नमक, 4 काली मिर्च और 4 काली मिर्च और 4 आपको इलायची दाना, 4 इलायची दाना लेना है और अजवान लेना है। इनका पाउडर बना के इसमें इसको घोट करके और सिरप सा बना, हलवा सा बना लेना है और उसको किसी कंच के बर्तन में या शीशे के बर्तन में रख देना है। आधा चम्मच सुबह शाम गर्म पानी के साथ लेना है। केवल आधा चम्मच सुबह शाम गर्म पानी के साथ लेना है, ज़्यादा गर्म नहीं और ज़्यादा ठंडा भी नहीं, उसके साथ लेना है। और आपको जितने दिन आपकी खांसी ठीक होगी आपको कोई भी ठंडी चीज़ नहीं खानी है। बादी की और ठंडी चीज़ आपको कोई नहीं खानी है और इसको लेते रहिए। आपकी गले की खराश, आपका मलगम सब बाहर हो जाएगा। और आपके जो आप कहते हो जी मेरा जुकाम बिगड़ गया, कुछ लोग कहते हैं जी मेरे को जो गले में दर्द रहता है और कुछ लोग कहते हैं जी मेरे सिर में आधा शीशी का दर्द हो जाता है, कुछ लोग कहते हैं जी हमारे को जो है नज़ला हो गया। ये सब चीज़ में इतना बढ़िया काम करेगा कि आप कहोगे गुरुजी आनंद आ गया और पैसे बच गए और शरीर भी सही हो गया। बस मैंने आपको बता दी, ये चीज़ लगातार आपको आधा चम्मच सुबह शाम लेना है और उसी के अनुसार आपको जैसे मैंने बताया ज़्यादा बनाना तो ज़्यादा बना लेना और आपका सारा शरीर फिट हो जाएगा। फेफड़ों का जो मलगम सब बाहर हो जाएगा, नाक का मलगम सब बाहर हो जाएगा और आप एकदम अपने को बहुत अच्छा महसूस करोगे। बहुत ही बढ़िया। आज के लिए इतना ही बहुत। कल मैं आपकी सेवा में फिर हाजिर हूँगा। तब तक के लिए जाना चाहता हूँ। जय श्री राम, जय श्री राम, जय श्री राम। आपका श्री राजेंद्र सिंह भाटी, गुरुजी गेट नोएडा, दादरी जिला, गौतम बुद्ध नगर, उत्तर प्रदेश। जय श्री राम।